अरे ये क्या बच्चों, ये देखो यहाँ पर तो बच्चों एक ट्रॉली खड़ी हुई है जंगल में। और ये क्या, इसमें तो जंगल में ही मिट्टी लोड है। वाह! और देखो बच्चों, अरे एक और ट्रॉली खड़ी हुई है बच्चों जंगल में। तो ये देखो, इसमें भी मिट्टी भरी हुई है बच्चों। और ये क्या, अरे वाह! एक और ट्रॉली बच्चों मिट्टी से भरी हुई। और ये देखो, एक यहाँ पर भी मिट्टी से भरी हुई ट्रॉली। और ये देखो यहाँ पर भी। वाह बच्चों, यहाँ तो जंगल में बहुत सारी ट्रॉलियाँ खड़ी हैं मिट्टी से भरी हुई। लेकिन बच्चों, इन सभी ट्रॉलियों के ट्रैक्टर पता नहीं कहाँ हैं। अरे ये क्या बच्चों, ओहो, ये तो देखो बच्चों एक मिनी ट्रैक्टर है। वाह बच्चों, यहाँ पर एक मिनी ट्रैक्टर है और बाकी के मिनी ट्रैक्टर पता नहीं बच्चों कहाँ चले गए। ये तो सिर्फ यहाँ पर एक ही ट्रॉली का ट्रैक्टर है, इस वाली ट्रॉली का ट्रैक्टर। और बच्चों बाकी के पता नहीं कहाँ हैं। अरे तुम भी यहीं पर रहना, क्योंकि हम बाकी के ट्रैक्टरों को ढूंढते हैं। बच्चों चलो चलो, बाकी के ट्रैक्टर कहाँ चले गए बच्चों जंगल में। अरे ये क्या बच्चों, यहाँ पर क्या है। ओहो, ये तो देखो बच्चों लगता है मिनी ट्रैक्टर है। ओहो, ये तो जॉन डियर वाला। वाह! और इसके पास में अरे एक और मिनी ट्रैक्टर, ये देखो स्वराज मिनी ट्रैक्टर। लेकिन बच्चों ये तो जंगल में मिट्टी में दबे हुए हैं। और इसके पास में अरे ये क्या बच्चों, ओहो महिंद्रा ट्रैक्टर बच्चों। लेकिन ये भी बच्चों मिट्टी के अंदर दबा हुआ है। और इसके पास में ओहो आयशर ट्रैक्टर बच्चों, लेकिन ये भी मिट्टी के अंदर है। बच्चों सभी मिनी ट्रैक्टर तो मिट्टी के अंदर हैं और एक ट्रॉली के पास है। चलो चलो बच्चों, इन सभी ट्रैक्टरों को मिट्टी से निकाल करके ट्रॉली के पास लेकर चलते हैं। इनको ट्रॉली लेकर जाना है बच्चों, मिट्टी से भरी हुई जंगल से लेकर जाना है। चलो इसको बाहर निकालते हैं बच्चों। पहले मिट्टी हटाना पड़ेगा और उसके बाद इसको बाहर निकालना पड़ेगा। अरे वाह, चलो चलो बाहर आ जाओ। वाह, ये देखो बच्चों, ये मिनी ट्रैक्टर बाहर आ गया। चलो चलो ट्रॉली के पास चलो। वाह, यहाँ पर सीधे खड़े हो जाओ। बहुत बढ़िया। चलो बच्चों, इस वाली ट्रॉली का ट्रैक्टर तो आ गया। चलो अगली ट्रॉली का ट्रैक्टर लाते हैं। ये देखो, ये रहा अगला ट्रॉली का ट्रैक्टर। चलो मिट्टी हटाएंगे बच्चों साइड से और इसको बाहर निकालेंगे। चलो चलो बाहर आ जाओ। वाह, ये देखो बच्चों, ये ट्रैक्टर भी बाहर आ गया। चलो चलो यहाँ पर अपनी ट्रॉली के पास सीधे खड़े हो जाओ। बहुत बढ़िया। चलो बच्चों, अब देखो नेक्स्ट ट्रैक्टर की बारी। चलो चलो, इसके पास से मिट्टी हटाएंगे बच्चों पहले और इसको बाहर की ओर धक्का देंगे। ये देखो निकल आया बच्चों। चलो चलो, तुम भी अपनी ट्रॉली के पास चलो। ये देखो, ये ट्रैक्टर भी अपनी ट्रॉली के पास आकर सीधा खड़ा हो गया। चलो बच्चों, अगली ट्रॉली का ट्रैक्टर तो यहाँ है। चलो चलो, तुमको भी जाना है भाई ट्रॉली लेकर। चलो चलो बाहर निकलो। चलो चलो। वाह, ये देखो बच्चों, ये मिनी ट्रैक्टर भी बाहर आ गया। चलो चलो अपनी ट्रॉली के पास चलो। वाह, और ये देखो यहाँ पर तुम्हें सीधा खड़ा हो जाना है। बहुत बढ़िया। देखो बच्चों, ये सभी ट्रैक्टर आ गए और अपनी अपनी ट्रॉली को ले जाने के लिए। चलो बच्चों, पहले तो देखो ये वाला मिनी ट्रैक्टर जाएगा, क्योंकि ये बहुत देर से खड़ा है। चलो चलो, अपनी मिट्टी से भरी हुई ट्रॉली जंगल से लेकर यहाँ से चले जाओ। चलो चलो। वाह बच्चों, एक ट्रैक्टर तो जंगल से चला गया। अब इसकी ट्रॉली को जोड़ेंगे बच्चों और ये ट्रैक्टर भी जंगल से लेकर जाएगा। चलो चलो जाओ जाओ। वाह, एक और मिनी ट्रैक्टर चला गया बच्चों। अब ये वाला ट्रैक्टर की बारी। चलो चलो, तुम भी अपनी ट्रॉली को जोड़ो और चलो फटाफट से जाओ यहाँ से। चलो चलो। वाह, बहुत बढ़िया। और बच्चों, ये वाला मिनी ट्रैक्टर भी जाएगा। चलो इसकी ट्रॉली जोड़ेंगे पहले।
और अब ये अपनी ट्रॉली को लेकर फटाफट से जाएगा। चलो चलो, वाह बहुत बढ़िया। और ये देखो बच्चों, लास्ट ट्रैक्टर। चलो चलो, तुम भी अपनी ट्रॉली को जोड़ो और यहाँ से लेकर चले जाओ, जंगल से लेकर जाओ। चलो चलो, वाह देखो बच्चों, जंगल से मिट्टी से भरी हुई सभी ट्रॉलियों को मिनी ट्रैक्टर लेकर चले गए। तो बच्चों अब तो मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय बच्चों।